वेलकम ऑल ऑफ यू। इन दिस लेक्चर ऑफ बेसिक्स एंड फंडामेंटल्स ऑफ मैथमेटिक्स लास्ट लेक्चर में हम नंबर सिस्टम के बारे में डिस्कस कर रहे थे। नाउ टुडे वी आर गोइंग टू डिस्कस अबाउट डिविजिबिलिटी टेस्ट। Today we are going to discuss about divisibility test. Number one, divisibility of two. Divisibility of two. The unit place digit is divisible by 2, then the whole number is divisible by 2. Took a divisibility test kya student? Digit in the unit place. Agar unit place ka digit 2 se divisible hai, the whole number is divisible by 2. The digit at the unit place The digit at the unit place is divisible by 2 ये टू की divisibility test है। Divisibility of 3 The sum of its digits of a number is divisible by 3. The sum of its digits of the number is divisible by 3. The sum of its digits of the number is divisible by 3. Divisibility of 4. The last two digits of a number together are divisible by 4. The last two digits of the number together are divisible by 4. The last two digits of the number together are divisible by 4. Divisibility of 5. The digits of the number at the unit place is either 0 or 5. फाइव की डिजिबिलिटी टेस्ट क्या स्टूडेंट? अगर यूनिट प्लेस का नंबर जीरो अगर फाइव होता है देन दैट नंबर इज डिविजिबल बाय फाइव।
the digit of the number at the unit place. The digit of the number at the unit place. Is either 0 or 5. Number 5. Divisibility of 6. जिस नंबर जो नंबर 2 और 3 से डिविजिबल है दैट नंबर इज डिविजिबल बाय 6. 2 से डिविजिबल मीन्स यूनिट प्लेस का नंबर अगर 2 से डिविजिबल है तो टोटल नंबर डिविजिबल बाय 3 होता है एंड सम ऑफ द डिजिट्स इज डिविजिबल बाय 3 एंड द टोटल नंबर इज डिविजिबल बाय 3. दोज नंबर्स are divisible by 2 and 3 both, that numbers are divisible by 6. Numbers are divisible by 2 and 3. So, iske ek example dekhte hain student. अब ये नंबर देखो 3576. इसके यूनिट प्लेस में 2 है तो डिविजिबल बाय 2 है. अभी डिविजिबल बाय 3 क्या देखते हैं 7 3 + 5 8 8 + 7 15 15 + 6 21. इसकी सम ऑफ डिजिट 21 है. So divisible by 21 is divisible by 3, then it is divisible by 3. Two or three is divisible by 6. Four is divisible by 76. It 76 is divisible by 4. क्योंकि 19 4 76 लास्ट टू डिजिट डिविजिबल बाय 4 है तो नंबर इज डिविजिबल बाय 4. This is about the divisibility test. Four ke divisibility test ke agar last two digit together divisible by 4, then the total number is divisible by 4. Five ke divisibility test kya, ye to aap jante hain. Number ke unit place mein 0 or 5 hai, then the total number divisible by 5. This is about the divisibility test. Basics and fundamentals of mathematics hum discuss kar rahe hai, student. I hope you are very happy to discuss some basics and fundamentals of mathematics.
Next divisibility of 7. Divisibility of 7 क्या student? Remove the last digit. जो number दिया है remove the last digit. उसको remove करो. डबल इट, उसका डबल करो. सब्ट्रैक्ट इट फ्रॉम द ट्रंकेटेड ओरिजिनल नंबर. सब्ट्रैक्ट इट फ्रॉम, सब्ट्रैक्ट इट फ्रॉम द टर्नकेटर मीन्स रिमेनिंग ओरिजिनल नंबर. टर्नकेटर ओरिजिनल नंबर एंड कंटिन्यू डूइंग दिस अंटिल ओनली वन डिजिट रिमेनिंग एंड continue doing this until only one digit remains. Only one digit remains. If this number is 0 on 7, if this number is 0 or 7, then it is divisible by 7. Then the total number is divisible by 7. सर चार्जिंग को लगा और लाइट जाती है, चार्जिंग रखो. 7 की डिविजिबिलिटी टेस्ट इंटरेस्टेड है. गिवन नंबर में से रिमूव करने का लास्ट नंबर, उसका डबल करने का और रिमेनिंग नंबर से सब्ट्रैक्ट करने का या आखिरी तक करने का, जब तक सिंगल डिजिट नंबर न आए. और लास्ट नंबर अगर 0 और 7 है, ये तो 0 है, ये तो 7 है, देन द टोटल नंबर इज डिविजिबल बाय 7. देखो स्टूडेंट, इसका एक एग्जांपल डिस्कस करते हैं हम. वी चेक द डिविजिबिलिटी टेस्ट ऑफ 7 for the number 1603. For example, अगर इस नंबर के लिए हमें 7 की डिविजिबिलिटी टेस्ट चेक करनी है तो 160 as it is, last digit है 3, उसका double करेंगे 6. 160 से 6 subtract करेंगे तो ये बचेगा 154. अभी last digit है 4, remaining digit 15 है, 15 minus 8 2, 4 का double 8, 7. लास्ट डिजिट 0 या 7 आता है तो होल नंबर इज डिविजिबल बाय 7. देयरफॉर 16303 इज डिविजिबल बाय 7. क्या करने का, गिवन नंबर
सेवन की डिविजिबिलिटी टेस्ट चेक करते हुए गिवन नंबर लास्ट डिजिट का डबल करेंगे, रिमूव करेंगे और रिमेनिंग नंबर से सब्ट्रैक्ट करेंगे। ऐसा जब तक करते रहेंगे तब तक लास्ट नंबर सिंगल डिजिट ना हो, और लास्ट नंबर जीरो या सेवन होता है देन वी सी दैट होल नंबर इज डिविजिबल बाय जीरो। Now we discuss about the divisibility of 8. Divisibility of 8. The last three digits of the number all together are divisible by 8. The last three digits of the number, the last three digit of the number all together are divisible by 8. All together are divisible by 8. Then the total number is divisible by 8. 8 की divisibility test करने के लिए last three digits को अगर 3 से 8 से divide होता है, then we say that the total number is divisible by 8. इसी तरह से 4 की भी divisibility test ऐसे ही थी। 4 की divisibility test क्या है? Last two digit together are divisible by 4, then the whole number is divisible by 4. आस्था डिफेंस एकेडमी में मैथमेटिक्स के लिए तीन फैकल्टीज है। मैथमेटिक्स सब्जेक्ट का इंपॉर्टेंस देखते हुए डॉक्टर रमेश शिंदे, डॉक्टर यशवंत शिंदे और टीएस कुमार सर, ये तीन प्रोफेसर है मैथमेटिक्स फैकल्टी संभालते हैं। गवर्नमेंट परमिशन अगर मिलती है तो 1 जुलाई से हम एकेडमी स्टार्ट करने जा रहे हैं फिजिकली ऑफलाइन। गवर्नमेंट डिसीजन अगर 30 जुलाई तक आ गई तो 30 जून तक, तो 1 जुलाई से हम ज्वाइन करने जा रहे हैं। पूरी स्टूडेंट की सिक्योरिटी ली जाएगी। हमारे एकेडमी रूरल एरिया में है, हमें स्टूडेंट को पूरा क्योर का जिम्मेदारी हम लेते हैं। ऐसे कोरोना के इस माहौल में अगर आप घर में रहेंगे तो घर में डर का वातावरण रहेगा, सोसाइटी में चिंता का वातावरण रहेगा, जो कि आपकी पढ़ाई के लिए योग्य नहीं है। हमारे एकेडमी रूरल एरिया में है, कोई बाहर के व्यक्ति का आना जाना वहां नहीं होता, और मोस्ट ऑफ द फैकल्टीज भी कैंपस में ही रहती है। 54 एकर्स का कैंपस है, तो प्रोबेबली 1 तारीख से हम एकेडमी स्टार्ट करने जा रहे हैं। तो कृपया अपने एडमिशन जल्दी से जल्दी करिए, जिन कुछ स्टूडेंट का बाकी हो तो। अगर आपने रजिस्ट्रेशन करवाया है तो आपका एडमिशन कंफर्म है। और आपको तो पता है एक बार आस्था एकेडमी स्टार्ट हो गई, ये मैसेज भी स्टूडेंट में गया तो काफी सारे स्टूडेंट एडमिशन के लिए तैयार है। लेकिन हम इस साल कम एडमिशन लेने वाले हैं, इसलिए कृपया अगर आप आपका एडमिशन कंफर्म करवाना चाहते हैं तो अपन रजिस्ट्रेशन की जो प्रोसीजर है वो जल्द से जल्द कंप्लीट करवाए, मेरा फर्ज बनता है आपको कहने का। बाद में आपको ऐसा नहीं लगे कि मैंने तो क्रैश कोर्स ज्वाइन किया है लेकिन मुझे एडमिशन नहीं मिला, क्योंकि ये बात हम सच ही कर रहे हैं, कुछ मार्केटिंग का इसमें ये नहीं है। क्योंकि आप हमारे रेगुलर और फर्स्ट स्टूडेंट है, फर्स्ट बैच के, फर्स्ट बैच मीन्स
जो एसबीआई की बैच हमने की फाउंडेशन की बैच हमने स्टार्ट की थी उसके आप स्टूडेंट है। हम पूरी जिम्मेदारी लेते हैं कि आपको कौन से भी हाल में कोरोना नहीं हो जाएगा। स्टूडेंट का डेली शेड्यूल होता है, 5 बजे उठाया जाता है, उनको आर्सेनिक एल्बम 30 की टैबलेट हम देने वाले हैं सुबह मॉर्निंग में। जो स्टूडेंट आर्सेनिक एल्बम 30 का होम्योपैथिक कोर्स कंप्लीट करते हैं, जो स्टूडेंट दिन में 3-4 बार हल्दी का पानी पीते हैं, थोड़ा सा गर्म हल्दी का पानी और रात में हल्दी का दूध पीते हैं, और जिनका प्राणायाम योगा मेडिटेशन रेगुलर होता है, जो सोशल डिस्टेंस बनाए रखते हैं कैंपस में, उनको कोरोना कभी नहीं होगा। डेली चेकअप की जाएगी स्टूडेंट की मॉर्निंग और इवनिंग में, ऑक्सीमीटर थर्मोमीटर के द्वारा उनका टेम्परेचर लेवल पल्स रेट ऑक्सीजन लेवल चेक की जाएंगे। काफी सारे इंतजाम हमने किए हैं, तो स्टूडेंट आप हमारे काफी करीबी स्टूडेंट है, आपने हम पर विश्वास रखा है, इसलिए मैं कहता हूं कि जल्द से जल्द आप रजिस्ट्रेशन प्रोसीजर कंप्लीट करवाइए। डिविजिबिलिटी टेस्ट ऑफ 8 हम डिस्कस कर रहे हैं स्टूडेंट, अगर लास्ट 3 डिजिट्स 8 से डिविजिबल है तो टोटल नंबर इज डिविजिबल बाय 8 है। नेक्स्ट है डिविजिबिलिटी ऑफ 9, डिविजिबिलिटी ऑफ 9। आस्था डिफेंस एकेडमी के कमिटमेंट के बारे में तो आप सब अभी एक्सपीरियंस्ड हो, किस तरह से हमने एसपीआई का कोर्स आपका कंडक्ट किया है, कितने दिन का हमने प्रॉमिस किया और कितने दिन लिए हैं, ये भी आप जानते हैं। 15 दिन का प्रॉमिस करके हम जो स्टूडेंट फर्स्ट डे में हमसे ज्वाइन है वो आप खुद जानते हैं कि 40 दिन तक 45 डेज तक उनका कोर्स चला है, लेकिन जो पहले डिसीजन लेते हैं वही फायदे में रहते हैं, जो बाद में डिसीजन लेते हैं उनको थोड़ा कुछ चीजों के लिए रुकना भी पड़ता है, उनको कुछ चीजों कम मिलती है। आस्था डिफेंस एकेडमी का एसपीआई कोर्स जो पहले 3 दिन में जो स्टूडेंट ज्वाइन किए थे वो खुद देख ले कि उनका जो क्रैश कोर्स था हमने 15 डेज का उनके लिए फ्रेम किया था, लेकिन हमने एक्चुअल में वो 40 डेज तक कंडक्ट किया है। इसी तरह से रेगुलर 11th एडमिशन के लिए भी जो स्टूडेंट जल्द से जल्द फैसला करेंगे डिसीजन लेंगे और रजिस्ट्रेशन करेंगे वो भी फायदे में रहेंगे। ये मेरे जो शब्द है वो आप थोड़ा सा नोट डाउन करिए, क्योंकि हम विश्वास और सातत्य के लिए जाने जाते हैं। डिविजिबिलिटी ऑफ 9 में जो है सम ऑफ डिजिट्स आर डिविजिबल बाय 9 देन द टोटल नंबर इज डिविजिबल बाय 9, द सम ऑफ ऑल इट्स डिजिट इज डिविजिबल बाय 9, द सम ऑफ all its digits is divisible by 9. Divisibility of 9 में आप देख रहे हैं the sum of all digits is divisible by 9. Divisibility test of 10, you are all well known about it. अगर उस नंबर के यूनिट प्लेस में 0 होता है देन दैट होल नंबर इज डिविजिबल बाय 10। द डिजिट्स एट यूनिट प्लेस इज 0 द डिजिट एट यूनिट प्लेस इज 0 नंबर 10
divisibility of 11. The difference between the sum of digits at even places and the sum of digits at the odd places is a zero or multiple of 11. Then the digits are divisible by, the number is divisible by 11. Kya hai? See here. Ek number hai, 1298. इस नंबर के ऑड प्लेसेस और इवन प्लेसेस की सम की डिवीजन करेंगे. देखो ऑड प्लेसेस क्या है, ऑड प्लेसेस के नंबर्स है 1+9 दैट इज 10 और इवन प्लेसेस के नंबर है 2+8 10 10 माइनस 10 0 देन द नंबर इज डिविजिबल बाय 11. ऑड प्लेसेस और इवन प्लेसेस के नंबर का डिफरेंस या तो जीरो या मल्टीपल ऑफ 11 आता है तो नंबर इज डिविजिबल बाय 11 होता है. फॉर एग्जाम्पल 1221 ऑड प्लेसेस की सम 3 है, इवन प्लेसेस की सम 3 है, 3-3 जीरो होता है, द होल नंबर इज डिविजिबल बाय 11. 1322 3, 2, 1. ये देखो इवन प्लेसेस की सम ऑड प्लेसेस की सम 1+2+2 1+2+2 1+2+3 और 3+2+1 ऑड प्लेसेस है 1+2+3 that is 6 or even places hai 3+2+1 that is 6 6-6 is 0 for example the number is 1, 2, 3, 4, 5, 5, 4, 3, 2, 1. अब इसके और प्लेसेस और इवन प्लेसेस की भी सम जीरो ही आती है स्टूडेंट. और 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 5, 4, 3, 2, 1 इस नंबर के भी और इवन प्लेसेस की डिफरेंस जीरो आती है देन द टोटल नंबर इज डिविजिबल बाय 11. तो डिविजिबिलिटी टेस्ट के 11 की द डिफरेंस बिटवीन द सम ऑफ द डिजिट्स सम ऑफ द डिजिट्स आप लोग रिवाइज कीजिए तब तक.
कल तक के मैंने सारे वीडियोस YouTube पे अपलोड कर दिए हैं, अगर आप लोगों को देखना हो तो देख सकते हो। आस्था डिफेंस एकेडमी फाउंडेशन कोर्स के सारे वीडियोस मैंने अपलोड कर दिए हैं। आज सुबह का साइंस की का रिमेनिंग है जो मैं इवनिंग तक पूरा कंप्लीट कर दूंगा। कल देखना है तो आप YouTube अपलोड किया है, बाकी का सेकंड पार्ट पेंडिंग है, इवनिंग तक सारा अपलोड हो जाएगा। सर आ रहे हैं विद इन अ मिनट, सर ज्वाइन करेंगे फिर से।